अस्सलाम वालेकुम वीवर, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ एक नया फॉल्ट शेयर करने वाला हूँ। ये सैमसंग वॉशिंग मशीन है 7.5 kg। इसका मॉडल है ये WA95V3। ये फुल ऑटोमेटिकली है, ये सैमसंग है और इस पर ये फॉल्ट आ रहा है 5E। वीवर्स अभी देख लो, इसमें पानी जमा है, पानी नहीं निकल रहा, तो इस वजह से ये 5E एरर दे रहा है। तो ये पीछे से खोलना होगा, इसका स्टॉपर वगैरह सब कुछ चेक करना होगा कि इसके अंदर क्या चीज़ शीलिंग है या कोई कपड़ा है या कोई और चीज़ है। तो इस तरह ये पीछे जाए और यहाँ से आप लोग ये खोल दें। पर खोल दे। अभी मैं दिखाता हूँ कि स्टॉपर किस तरह खोलता है। अच्छा व्यूअर्स, तो आप लोग ये स्टॉपर इस तरह खोल दें और इसके अंदर देख लें कि कोई शीलिंग या कोई कपड़ा वगैरह गंद तो नहीं हुए। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इसमें वो अंदर बहुत बड़ा एक सी का फंसा हुआ है, इसको रिमूव करना होगा। इसी वजह से ये पानी सही तरीके से निकल नहीं रहा। ये देखो मुकम्मल, तो यहाँ से भी साफ नज़र आ रहा है कि इसमें शीलिंग पड़ा हुआ है अंदर। अभी मैं इसको रिमूव करता हूँ आपके सामने। ये देखिए, ये इतना बड़ा शीलिंग इसके अंदर फंसा हुआ था और ये मैंने रिमूव कर दिया, तो इस वजह से ये पानी नहीं निकल रहा था। तो अभी इसको मैं दोबारा फिट करता हूँ और लगा देता हूँ पानी। आपके सामने चेक करता हूँ कि पानी किस तरह ये निकलता है। फिर व्यूअर्स, मैंने अभी सब कुछ बंद कर दिया नीचे से, अभी मैंने स्टार्ट कर दिया। अभी आपको दिखाता हूँ, इसकी पानी थोड़ा फुल होने दो, फिर स्पिन करता हूँ इस पर। व्यूअर्स, अभी पानी भर गया, अभी मैं स्पिन सेलेक्ट करता हूँ। मैंने स्पिन सेलेक्ट कर दिया, आपको पानी दिखाता हूँ पानी किस तरह निकलता है। अभी देख लिया, पानी सही तरीके से अभी निकल रहा है। पानी इस तरह जब होगा तो इंशाल्लाह सही काम करेगा। तो हमारे नए व्यूअर से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको बआसानी मिल सके। ओके, थैंक यू फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।